अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद होगा सब दोस्त ठीक होंगे। आज का व्लॉग हम स्टार्ट करने लगे हैं। एक थोड़ा सा मतलब कि छोटा सा बस्ती है, बहुत सारे दरख्त हैं, खजूर के बागें हैं और हमारा खेत है और बहुत बहुत मजे मजे चीजें हैं यार। आप लोग देखोगे तो हैरान हो परेशान हो जाओगे। आज का व्लॉग हमने यहाँ से देख के बनाया है और नेक्स्ट व्लॉग इससे और भी ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी। उम्मीद है इंटरेस्टिंग, इससे ज्यादा इंटरेस्टिंग होगी यार। बस एक काम करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें लाजमी और वीडियो लास्ट तक देखें, आपको मजा आ जाएगा। बहुत सी खूबसूरत नज़ारे हैं यार, आप देखेंगे तो हैरान हो जाएंगे। ये देखें, इस पे मैं पहले चढ़ा था, इस खजूर पे। तो मेरी थोड़ा सा मेरे को दर्द हुआ था, टांगों में टूटा था ना थोड़ा सा, ज्यादा नहीं हुआ। ऊपर चढ़ गया था, हवा आया तो ये मतलब कि जोर से हलने लगा, तो फिर मैं गिर गया। साफ ज़ाहिर है और सी बहुत से दरख्त हैं और भी खजूर के दरख्त खड़े हुए हैं। ये देखो हैं, बहुत ही खूबसूरत नज़ारा है, कसम से आप देखेंगे हैरान और परेशान। देख मुझे आप बताएं, आपको अच्छा लग रहा है या नहीं? एक बात बताएं, ये देखें तो यहाँ पे सैलाब का पानी भी आता था पहले, इस जगह जगह से, यहाँ से वहां तक जाता था सैलाब का पानी। बहुत ज्यादा आता था यार कसम से। ये जो निकले छोटे छोटे ये कांड कैबन क्या बोलते हैं यार, कुछ वही है। ये सैलाब आता था, ये इनको निकाल के लेके जाता था। हम यहाँ पे नहाते बहुत थे, यहाँ पे हम इधर बेर होते थे, हम यहाँ मतलब के चुनने जाते थे। और भी खूबसूरत मंजर है यार, आपको दिखाएंगे थोड़ा सा यार। यहाँ देखिए, ये बहुत खूबसूरत नज़ारा है, ये देखें कैसा प्यारा है यार। आपको खुद अंदाजा लगाएं सही है कि या नहीं, आप खुद बताएं मैं खूबसूरत हूँ या नहीं। आप खुद अंदाजा लगाएं यार, कितना प्यारा नज़ारा है ये देखें। बहुत कसम से आप लोगों को दिल कर रहे हैं यहाँ आने का, लेकिन आप आ नहीं पा रहे, क्या करें। अगर किसी भाई को आना है तो हमें अपना नंबर दे, हम उसको कांटेक्ट करेंगे, हम उसे बुलाएंगे यहाँ पे और सैर करवाएंगे। ये देखिए यार, हमारे खेत भी बहुत खूबसूरत हैं, ये देखिए कितने कितने खूबसूरत नज़ारे हैं। और भी इससे इंटरेस्टिंग वीडियो आएंगी इंशाल्लाह, कसम से बहुत बहुत खूबसूरत वीडियो आएंगे और इंटरेस्टिंग वीडियो। आप ये देखें कितना प्यारा नज़ारा है यार। ये हरा थोड़ा सा कच्ची रास्ता है, कच्चा। ये देखें नीचे पानी है, ऊपर देखें, सब जगह नज़र घुमा ले। खूबसूरत है या नहीं, मुझे एक बात पता है, कितना प्यारा नज़ारा है। दूर दूर तक कोई भी नहीं है, ये देखिए कितना खूबसूरत है। आप खुद अंदाजा लगाएं मैं खूबसूरत हूँ या नहीं। मुझे एक बात पता है बस। इस चैनल को अब मैं वीडियो खत्म करने लगा हूँ और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें।